तो ये अपना वोल्टास का एसी 1.5 टन का, इसमें डलेगी R32 गैस। तो एसी काफ़ी ज़्यादा नया भी था, फिर भी लीकेज हो ही जाती है, तो जर लग जाता है कॉपर पाइप में, जैसे लोहे में लगता है तो ऐसे कॉपर पाइप में जर लग जाता है, उस वजह से लीकेज हो जाती है। और तकरीबन घर के आसपास कोई नाली वगैरह हो तो उस वजह से भी लीकेज हो जाती है गैस। तो यहाँ पे विंडो एसी लगेगा, खिड़की के ऊपर ही है। तो गाइस इसमें प्रेशर जाने लगता है एकदम बेहतरीन तरीके से। तो हम डालते हैं इसमें तकरीबन 350 प्रेशर। तो अभी तो 200 ही गया है तकरीबन। तो 350 प्रेशर पर हम चेक करते हैं कि कैसे जाएगा कैसे नहीं जाएगा। तो आराम से प्रेशर जा रहा था और हम वेट कर रहे थे जाते जाता। तो उसके बाद हम लीकेज चेक करने की कोशिश करते हैं, देख सकते हैं आप लोग। तो यहाँ पे लीकेज हमें मिल चुकी है, ये देख सकते हैं आप लोग। तो लीकेज यहाँ पे माइनर लीकेज है, बड़ी ज़्यादा। तो और भी चेक करने लग जाते हैं, ऊपर नीचे कहीं और से ना हो। तो बेहतरीन तरीके से सबसे ज़्यादा विंडो एसी में कूलिंग कोयल से ही, आगे वाली कूलिंग कोयल से लीकेज मिलती है। जहाँ तक भी मैंने अभी तक देखा है, मैं 3 साल हो गए काम करते करते, जहाँ तक मैंने देखा है आगे से ही निकलती। तो मैं पीछे की तरफ से भी चेक करने लग जाता हूँ ताकि कहीं और से तो ना हो। बेहतरीन तरीके से करने लग जाते हैं ताकि बाद में दिक्कत ना हो, फिर इसे पैक करने के बाद फिर कहीं और लीकेज निकल जाए। इसलिए पूरा बड़ी तरह अच्छी तरह से चेक करना चाहिए, एकदम बेहतरीन तरीके से, आगे पीछे कहीं से भी हो। तो लीकेज एक बार प्रेशर डाल के रिपेयर करने के बाद चेक करना चाहिए। तो उसके बाद ये देख सकते हैं आप लोग, ये अपना लीकेज आराम से चेक करने लग जाता है। ये अपनी फॉर्म है, गद्दे वाली जो फॉर्म रहती है उससे हम सर्फ डालते हैं डिब्बे में, पानी डालकर चेक करते हैं। और ये अपना 350 प्रेशर है गेज में, देख सकते हैं आप लोग। और ये अपना लीकेज वगैरह चेक होके तो इसमें हम फिर गैस डालनी, अभी इसे हम वैक्यूम करने लग जाते हैं एकदम बेहतरीन तरीके से। तो 10-15 मिनट तक इसे वैक्यूम करेंगे। ये देख सकते हैं आप लोग, आराम से अपना वैक्यूम हो रहा है बढ़िया तरीके से। तो 10-15 मिनट वैक्यूम करते हैं। तो 1.5 टन का एसी है, विंडो एसी है। तो आराम से इसे वैक्यूम करते हैं और इसमें गैस डलेगी R32, जो इसका प्रेशर रहता है तकरीबन 120। और काम करते करते यहाँ थोड़ी ज़्यादा हालत वैसी हो जाती है पसीना वगैरह में। तो आप सबको तो पता है गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ी रही है और बारिश भी हो रही है, तो उमस बन जाती है ज़मीन में से, आवाज़ निकलती है, उमस निकलती है। तो उसके बाद समीर भाई अपने पेच लगाने शुरू करते हैं, जो जहाँ के पेच थे कूलिंग कोयल के, तो इसे हम फिट कर देते हैं एकदम बेहतरीन तरीके से, देख सकते हैं आप लोग। तो भाई ये भी आराम से हमने सारा सामान पैक पुक करके, तो देख सकते हैं आप लोग बाहर का नज़ारा। और ये अपना अभी तक वैक्यूम हो रहा है, तो अभी टाइम लगेगा वैक्यूम होने में। तो जो इसे गंदगी वगैरह सब खींच लेगा। तो उसके बाद फिर इसमें हम गैस डालने लग जाते हैं R32, ये देख सकते हैं आप लोग। तो गाइस गैस इसमें जा रही है आराम से। तो इसे ढक ढुक के एकदम बेहतरीन तरीके से, तो ऐसे ढक के आराम से हवा आनी चाहिए, कूलिंग आनी चाहिए, आराम से धीरे धीरे इसमें गैस डालनी चाहिए R32। तो R32 का प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है, इस वजह से धीरे धीरे इसमें गैस डालनी चाहिए। 5 मिनट रुक गए, 10 मिनट रुक गए, ऐसे। तो गाइस आज का हमारा इतना ही काम था, तो ज़्यादा कुछ नहीं था।